दोस्तों क्या आप जानते हैं कि खरगोश के दांत बहुत ही तेजी से बढ़ते हैं और हैरानी की बात यह है कि उनके दांत उम्र भर बढ़ते ही रहते हैं। हर साल उनके दांत लगभग 5 इंच तक बढ़ सकते हैं, इसीलिए उनको अपने दांत को चबाते रहना जरूरी हो जाता है ताकि वो ज्यादा लंबे ना हो जाएं। फैक्ट नंबर 2, जब कोई घोड़े के माथे को छूता है तो बहुत ज्यादा खुश होते हैं। आपने शायद देखा होगा कि हॉर्सेस अपने माथे को एक दूसरे हॉर्स या फिर किसी इंसान से रगड़ते हैं। इस तरह के स्पर्श से उनको बहुत ही सुखद महसूस होता है। फैक्ट नंबर 3, मधुमक्खी की कॉलोनी में क्वीन बी के अलावा और भी फीमेल बीज होती हैं, लेकिन उनके ओवेरी इनएक्टिव होते हैं। अगर क्वीन बी की मौत हो जाए तो कुछ फीमेल बीज की ओवेरी एक्टिव हो जाती है और उनमें से एक नई क्वीन को जन्म देती है।